वेलकम फ्रेंड्स इन आवर यूट्यूब चैनल होम ट्यूशन फॉर किड्स। इससे पहले वाली वीडियो में आपने ABCD के सभी अल्फ़ाबेट्स के साउंड्स लेटर सीखे थे और अब इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ए साउंड के लेटर्स को रीड करना। तो चलिए शुरू करते हैं। साउंड्स ऑफ आ, क्या रीड करेंगे इसे? आ, ए नहीं आ। ब आ ट बैट, क आ ट कैट, ह आ ट हैट, म आ ट मैट, र आ ट रैट, ख आ न कैन, फ आ न फैन, प आ न पैन, म आ न मैन, व आ न वैन। देखा आपने, इस तरह से इंग्लिश रीडिंग करना कितना आसान हो गया। अगर हमें सभी लेटर्स के फोनेटिक साउंड्स पता हैं तो हम उनको इस तरीके से रीड करवाएं बच्चों से, तो वो किताब पढ़ने में भी इंटरेस्ट लेते हैं और उनको टफ भी नहीं लगता रीडिंग करना और वो जल्दी ही सीख भी लेते हैं। आपने इससे पहली वाली वीडियो में हमने आपको बता ही दिया था। अगर आपने नहीं देखी है तो प्लीज़ ज़रूर देखिए। उसमें हमने आपको बताया था ए से लेके जेड तक के सभी लेटर्स के साउंड, अ ब क ड एफ ग ह। तो आप पहले बच्चों को वो याद कराइए। जब उनको वो सारे याद हो जाएं फिर आप 2 और 3 लेटर्स के वर्ड्स को रीड करना शुरू करवाइए। जैसे हमने अभी आपको पढ़ के दिखाया ना किसको क्या बोलते हैं, इसी तरह से एट मैट, न मैन। देखिए यहाँ पे बहुत सारे ए साउंड्स के वर्ड्स दिए गए हैं। चलिए हम सब इन सबको 1 by 1 रीड करते हैं। एट, एट, आ न एन, एड, एड, एग, एग, एप, एप। देखिए यहाँ पे ये एट से शुरू होने वाले जो एट हैं, एट से ये सारे वर्ड्स बने, एन से ये सारे वर्ड्स बने, रैन, वैन, कैन, फैन, और एड से लैड, बैड, डैड, पैड, एग से एग, रैग, फैग, सैग। ठीक है ना? फ एट फैट, क एट कैट, ब एट बैट, ह एट हैट, र एट रैट, म एट मैट, एन एन रैन, व एन वैन, क एन कैन, फ एन फैन, फ एन फैन, म एन मैन, एड, ल एड लैड, ब एड बैड, ड एड डैड, प एड पैड, स एड सैड, म एड मैड, एग। एग से ये सारे वर्ड्स हम रीड करेंगे 1 by 1। ट एग टैग, र एग रैग, फ एग फैग, स एग सैग, ल एग लैग, ब एग बैग, एप। ये अब सारे वर्ड्स एप के हैं। ट एप टैप, ल एप लैप, ग एप गैप, क एप कैप, n एप
nap, map। तो देखा, ये है कितना आसान फोनेटिक साउंड से इंग्लिश को रीड कर पाना। थैंक यू। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। बेल आइकन प्रेस करने से आपको हमारी नेक्स्ट आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाया करेंगे।